इफ यू कुड कोलैबोरेट विद एनी इंटरनेशनल गेमिंग क्रिएटर, कौन होगा वो? यार ये आंसर मैं रो दूंगा, पता है, मैं मजाक भी नहीं कर रहा हूँ, मेरे को रोना आ जाएगा. अच्छा. सो फॉर अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम इट वाज, कैसे बोलूँ, इट वाज ऑलवेज कि मेरे को टेक्नोब्लेड के साथ कोलैब करना है. द सैड पार्ट इज वो अब नहीं है दुनिया में, बेसिकली कैंसर से बहुत हार गए अपनी. एंड ही वाज यंगर देन मी आई गेस. तो वो बहुत सैड था ऑनेस्टली. उस दिन तो मेरे को पहली बार, जिसको मैं बंदे को जानता भी नहीं था, ठीक है, पर्सन में मतलब, मेरे आंखों से आंसू आए थे उस दिन. फर्स्ट टाइम जब मैंने वो वीडियो देखा था तो मेरी आंखों में बहुत आंसू थे. तो ही वॉज द वन जिसके साथ मेरे को था कि भाई वन डे आई वांट टू कोलैब विद दिस गाय. Hello everyone, Technoblade here. If you're watching this, I'm dead.